और जो नेक अमल ईमान के साथ नेक अमल करेगा वाल नोह या नो हयातम तैयबा फला नो या नो हयातन दैयेबा हम उसको से जिंदगी देंगे देखा आपने नेक बंदों को बाल से जिंदगी अता करेंगे लुत्फ जो गुनाहों में जो लोग गुनाहों में लुत्फ तलाश करते हैं लफ्जत तलाश करते हैं उनसे बढ़कर बेवकूफ और ग्राहक नहीं है क्योंकि अल्लाह कुरान में ये वादा है कि जो ईमान लाएगा अमर साले साले माने नेक अमल करेगा उसको हम बालू जिंदगी देंगे तो कुरान कैसे गलत हो जाएगा कुरान पर ईमान लाना तो जरूरी है न अल्लाह तला झूठा झूठ झूठा वादा नहीं करते अल्लाह ताला का वजह है कि जो ईमान लाएगा अमर सर्वे करेगा हम उसको से जिंदगी हटा करेंगे लुस्फ वाली लज्जत वाली जिंदगी अरे दोस्तों अल्लाह के वादों को ईमान लाओ कहां शैतान और नफ्स के कहने से अपने नफ्स को हलाकत और परेशानी में डाल रहे हो शैतान और नफ्र जो है वो हमारे काल में कहते हैं गुनाहों में बड़ा मजा है लूट लो शैतान को जवाब दे दो नफ्स को कि अल्लाह की नाफरमानी में हर गिन मजा नहीं है मजा है तो थोड़ी देर का है गुनाहों का मजा तस्वीर है मगर थोड़ी देर का है इसकी मिठाल हजरतानवी रम्ला ने जी जैसे खारिश का मजा खजराते वक्त बड़ा मजा आता है खजराते वक्त बड़ा मजा आता है लेकिन उसके बाद फिर सजा जब खजरा आ चुका जब जलन हुई खाल फट गई और ज्यादा और ज्यादा मुसीबत में मुबतला हुई है तो वैसे गुनाहों का तकादे से परेशान न हो गुनाहों का भरपूर डट कर मुकाबला करो मुकाबले की अल्लाह ने हिम्मत दी है जैसे बदन है अब एक औरत तो रही है सामने नष्ट कहता है देख लो नष्ट कह दो नष्ट खबर खबरदार नहीं देखने तो हिम्मत से काम लो तो खारिश का मजा देना हो तो उसी, लेकिन खजलाने के बाद क्या होता है कि जो खाल सही होती है वहां तक उसके खजुराने के असर पहुंच जाते हैं मरद और बढ़ जाता है ऐसी गुनहगार को बेचैनी जो पहले होती है गुनाहों से बचने की शैतान कहता है कब तक बचोगे हम तकाजा डालेंगे तुम्हारी जीत शैतान से कह दो कि अगर उम्र भर भी तकाजा होता रहेगा तो इस दिल को अल्लाह का फर्माबादार बनाता रहूंगा इंशा अल्लाह अगर सौ बरस की जिंदगी अगर जिंदगी अरबों बरस हो जाती तो अल्लाह अल्ला के बंदे अरबों साल बा और फर्माबादारी न छोड़ते करके दे जो लोग गुनेगार बदनिगाही आती हैं उनसे पूछू नजर डालने के बाद कुछ दिल परेशान रहता ही नहीं बहुत परेशान रहता है कि आप और बीवी से न अपनी ना शुक्री पैदा होती है कि हमारी बीवी तो ऐसी हसी नहीं है जैसा कि सड़कों पर फिर से नजर आई तो याद रखो आपकी बीवी अपने पास होगी और सड़कों पर देखने वाले कोई पूछेगा नहीं घास भी नहीं डालेगा लफ्स <laughs> के घोड़े को घास भी नहीं डालेगी लफ्स डाले। <laughs> के घोड़े को घास भी नहीं डालेगी मारेगी तलफा सरसा के तरपा तरपा के मारेगी मेरे इस को यार लोग बहुत मजा ले रहे हैं कि नष्ट के घोड़े को घास भी नहीं डालेगी जो सड़कों पर फिरने वाली है बस अपनी नजर को बचाओ अपनी बीवी पर सब्र करो अपनी बीवी पर इतफा करो बीवी एक नजर बचाने वाले को बीवी बहुत अच्छी मालूम होती है क्योंकि ये एक ही पर नजर है जैसी भी है अगर कुछ कमजोर है उसने में खूबसूरत कम है तब भी खूबसूरत मालूम होगी क्योंकि दूसरों के हस्ल को देखता नहीं है और जो लोग देखते हैं बस उनका दिल नाशुकड़ा हो जाता है अल्लाह ताला ने मुझको कैसी भी और से बेहतर हसीन आई ये मिल जाती तो मगर वो न मिल जाती न मिलेगी <laughs> बीवी काम मेगी और जिसकी बीवी भी ना हो शादी नहीं की हुई या रोक नहीं हुई वादा वादा पर वादा बढ़ाया जा रहा है या सास वादे पर वादा और वो दिन दिन गिन रहा है तो वो क्या करे वो अल्लाह ताला पर भरोसा रखे अल्लाह तरशाद फरमाते हैं कुरान बाद में एरसाद नाजिल कर दिया अलहसल्लाह बेकाफिन अब्दा भी काफी अद्दा क्या अल्लाह अपने बंदे के लिए काफी नहीं है और की बीवियां मर गई मसल मेरी बीवी का इंतकाल हो गया तो मेरे लिए अल्लाह काफी है अल्लाह तला कुरान में फरमाते हैं अरे सर लाओ ये काफी अब्दा या किसी की शादी नहीं हुई वो उसको भी अल्लाह काफी है